गुड मॉर्निंग एवरी वन. टुडे वी विल बी स्टार्टिंग अ न्यू चैप्टर दैट इज चैप्टर नंबर 11 स्ट्रगल फॉर इक्वेलिटी. इस चैप्टर में हम देखेंगे कैसे हमको फाइट करना पड़ा इक्वेलिटी के लिए, क्योंकि इन इक्वेलिटीज़ ज़्यादा देखी जा रही थी. और जब ब्रिटिश नहीं थे तब हमारे सोसाइटी में भी इन इक्वेलिटीज़ देखी गई थी. ब्रिटिश तो हमारे साथ इनइक्वेलिटी करते ही थे, लेकिन हमारी सोसाइटी में भी ऐसे ही इनइक्वेलिटीज़ देखी जा रही थी. इन दिस वर्ल्ड देयर इज़ इनइक्वेलिटी. देयर वेर रिच एंड द पुअर पीपल. देयर आर सुपीरियर एंड इन्फीरियर. देयर आर हाई क्लास एंड लोअर क्लास. व्हेन वी लुक एट फैमिली, इन फैमिली वी फाइंड ऑल द वुमन्स नॉट गिवन इक्वल स्टेटस. They are always working in kitchen. They are maid. If we look at widows, their condition is very miserable. We find widows were exploited in society. So, in this session, we will see how the workers fought for equality. It may be people who were working in mills, who were working in the factories, who were working for landlords. We find here the struggle for equality. As you all know, the class struggle, which is on the broad philosophy of man's emancipation. Therefore, in the course of this struggle, along with political dependence, there was opposition to things like feudalism, social inequality, economic exploitation, like freedom. The principle of equality is very important. From the point of view, the contribution of the movement built up by various social groups such as farmers, workers, women, Dalits, as well as the stream of socialism giving importance to equality. And they raise their voice against unjust treatment, whatever it's farmers, workers or women. Now, would like to give example of the farmers who raised their voice, who wanted their rights. We will see now peasant movement. All the Indian farmers had to suffer due to the ill effects of the economic policies. As we all know, British economic policy, they were imposing taxes on the farmers. Wo farmers ke upar bahut tax laga rahe the, unki zameen chheen rahe the. The British government used to protect the landlords and money lenders. They gave unjust treatment to the farmers. On many occasions, the farmers rose against this injustice. The peasant in Bengal formed their union and revolted against the compulsion of cultivating indigo. अगर किसान खुद ज़मीन भाड़े पे लेते हैं, मतलब अगर उनके पास खुद की ज़मीन नहीं रहती है, तो वो भाड़े से ज़मीन लेके खेती करते थे. और खेती का तो आपको पता है कि कभी अच्छी होती है तो कभी नहीं होती है. अगर अच्छी बारिश नहीं हुई तो खेती अच्छी नहीं होती है. अगर कुछ कैलामिटीज़ आ गई और फसल डिस्ट्रॉय हुई तो किसान मीन्स फार्मर टैक्स कैसे देगा. फसल अच्छी हुई तो वो टैक्स दे सकता है, लेकिन अगर फसल ग्रो नहीं हुई तो वो टैक्स कैसे देगा. अगर टैक्स नहीं दिया तो उनकी ज़मीनें छीन ली जाती थी और उनसे खेतों में काम करवाया जाता था. तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी वो लैंडलॉर्ड्स, मनी लेंडर्स को प्रोटेक्ट कर रही थी. तो फिर सभी फार्मर्स ने एक साथ आवाज़ उठाई. जो बंगाल के पीजेंट्स है उन्होंने साथ में आकर जो कंपल्शन लगाया गया था, किस चीज़ का कंपल्शन लगाया गया था, द कंपल्शन ऑफ कल्टीवेटिंग इंडिगो, कि आपको इंडिगो ही उगाना है चाहे कुछ भी हो, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए ना. तो किसान की मर्ज़ी होनी चाहिए, वो जो उगाना चाहे, जो कल्टीवेट करना चाहे, उसको वो आज़ादी मिलनी चाहिए. लेकिन ऐसा नहीं था, ज़बरदस्ती की जाती थी. Next, the play Neel Darpan, written by Dinbandhu Mitra, brought to the notice of the society. In 1875, farmers from Maharashtra rose in revolt against the atrocities of the landlords and money lenders. The farmers in Uttar Pradesh formed Kisan Sabha in 1918 under the leadership of Baba Ramachandra.
The Mopla peasants rose in a great revolt in Kerala, but the British government crushed it down. एक फेमस प्ले है नील दर्पण. नील दर्पण लिखा था दीनबंधु मित्रा ने. इसमें जो समाज था, अब ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रहे थे, लेकिन बहुत लोग ऐसे थे जिनको इसके बारे में पता नहीं था. तो ये जो प्ले था, इसमें जो फार्मर्स के हालात थे उनके ऊपर ये प्ले था. उनको कैसे वो ज़बरदस्ती इंडिगो प्रोड्यूस करने को बोलते हैं और उनको कितनी मुश्किलें आ रही है, ये सब उसमें दिखाया था. अब इंडिगो ग्रो कर रहे हैं और सामने वाला इंसान कम पैसे में वो ख़रीद रहा है, या इंडिगो प्रॉपरली ग्रो नहीं हुआ तो वो क्या करेंगे. उसी के साथ इन 1875 में महाराष्ट्र में जो किसान थे उन्होंने रिवोल्ट प्लेस किया. जो जो ये एट्रोसिटीज़ हो रही थी, एट्रोसिटी मीन्स जो लैंडलॉर्ड सता रहे थे, वहाँ पे फार्मर्स ने आवाज़ उठाई. उसके बाद उत्तर प्रदेश में जो फार्मर्स थे उन्होंने 1918 में किसान सभा बनाई. लीडर थे बाबा रामचंद्र. उसके बाद मोपला पीजेंट मूवमेंट शुरू हुआ केरला में. वहाँ पे उन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ रिवोल्ट किया, लेकिन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो काफ़ी पावरफुल थी, वो अपनी पावर से सबको क्रश कर रही थी, डिस्ट्रॉय कर रही थी. कोई उनके सामने टिक नहीं पा रहा था, क्योंकि सारी चीज़ें उनके पास थी, पैसे भी उनके पास थे और आर्मी भी उनकी ही थी. In 1936, with the initiative of Professor N. G. Ranga, the Akhil Bharatiya Kisan Sabha was established. Swami Sahajananda Saraswati was the president of this organization. This Sabha presented a declaration of peasants' rights to the Indian National Congress. The session of the Congress was held in the rural part of Faizpur in Maharashtra. Thousands of peasants attended this session. अब 1936 में क्या हुआ, एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया जाता है. कौन करता है वो इनिशिएटिव स्टार्ट? प्रोफेसर एन जी रंगा. अखिल भारतीय किसान सभा उन्होंने एस्टेब्लिश की. उसके बाद स्वामी सहजानंद सरस्वती ये फर्स्ट प्रेसिडेंट बने इस ऑर्गेनाइजेशन के. इन्होंने डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स प्रेजेंट किया था इंडियंस नेशनल कांग्रेस को. इंडियन नेशनल कांग्रेस एक बड़ी पार्टी हुआ करती थी वो टाइम पे, जो हमें इंसाफ दिला सकती थी. उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक सेशन फैजपुर में रखा गया. फैजपुर महाराष्ट्र में आता है, तो महाराष्ट्र के रूरल पार्ट में एक सेशन रखा था. वहाँ पर 1000 के ऊपर लोगों ने ये सेशन अटेंड किया. In 1938, the crops in eastern Khandesh were destroyed due to heavy rains. The condition of the farmers was miserable. In order to get the land revenue wave, Sane Guruji organized meetings and processions at many places. He took out marches on the collector office. The peasants participated in large numbers in the revolutionary period of 1942. अब 1938 में एक हादसा हो जाता है, तो उस समय में फैजपुर सेशन में जाके किसानों की आशाएं बढ़ गई थी. उनको थोड़ा रियलाइज हुआ था कि हमारी डिमांड्स एक्सेप्ट हो सकती है, हमारे प्रॉब्लम्स ख़त्म हो सकते हैं. लेकिन 1938 में ईस्टर्न खानदेश के क्रॉप्स पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. किस वजह से? हेवी रेन की वजह से. अब इसमें फार्मर्स की कंडीशन बहुत ही मिजरेबल हो जाती है, क्योंकि उनके पूरे फूड ग्रेन्स ख़राब हो गए हैं. अब जो उनका लैंड रेवेन्यू है वो वेव कराने के लिए जो साने गुरुजी है उनका ये पिक्चर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है साने गुरुजी. इन्होंने बहुत सारी मीटिंग्स ऑर्गेनाइज की, अलग अलग जगह पे रैली की, मार्च किया कलेक्टर के ऑफिस तक. उसमें बहुत सारे पीजेंट्स ने पार्टिसिपेट किया, बहुत सारे मात्रा में पीजेंट्स वहाँ पे आए. देन आई हैव टू टोल्ड यू वन मोर थिंग अबाउट साने गुरुजी हियर. डू यू नो, साने गुरुजी बिल्ट अप यूनिटी ऑफ द वर्कर्स. ही ट्राइड टू क्रिएट स्ट्रॉन्ग सेंटर ऑफ वर्कर्स यूनियन एट धुले अमरनेर.
He was the president of Mill Workers Union of Amarner. He went on fast unto death to open the doors of Vithal Temple at Pandharpur for the Dalits. सानी गुरुजी ने वर्कर्स में एक यूनिटी पैदा की और उन्होंने कोशिश की कि वर्कर्स का स्ट्रॉन्ग ग्रुप बनाने की. वो प्रेसिडेंट भी थे मिल वर्कर्स यूनियन ऑफ अमरनेर के. उसके बाद पंडरपुर के विठ्ठल मंदिर में वो अनशन पे बैठे दलितों के, जो दलित थे उनको मंदिर में एंट्री देने के लिए, क्योंकि उन दिनों दलितों को मंदिर में एंट्री नहीं देते थे, इसलिए वो वहाँ पर अनशन पे बैठे. Next is workers union. In the latter half of 19th century, textile mills, railway companies and such industries were started in India. The workers group had not arisen on large scale, but in this period efforts were made to solve the problems of the workers. Shashipada Banerjee and Narayan Meghaji Lokhande organized the workers at local level. Lokhande's contribution to the working class movement was so valuable that he described as father of Indian workers movement. अब ये workers आते कहाँ से है? तो workers आते हैं industry के बाद. 19th century के ending में क्या होता है, जैसे हमारा ये 19वीं सदी है, मतलब 1850 के बाद से कई सारे इंडस्ट्री जो है वो इंडिया में आ गए, जैसे टेक्सटाइल मिल्स आ गए, बहुत सारे रेलवे कंपनीज आ गई. अब जो वर्कर्स का ग्रुप था वो अपने आप को लार्ज स्केल पे रिप्रेजेंट नहीं कर रहा था, तो उस पीरियड में बहुत सारे एफर्ट्स लगाए उनकी प्रॉब्लम्स सॉल्व करने के लिए. ब्रिटिशर्स ने जब कंपनी स्टार्ट किया यहाँ पे, तो ये सोच के नहीं स्टार्ट किया कि चलो इंडियंस को काम देंगे, दे गॉट एम्प्लॉयमेंट, दे गॉट जॉब, ये सोच के बिल्कुल भी नहीं किया था. उन्होंने इंडस्ट्रीज अपने प्रॉफिट के लिए स्टार्ट की थी, जिस वजह से हमारे वर्कर्स को बहुत सारा प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा था. देन वॉट हैपन्ड, शशिपदा बैनर्जी एंड नारायण मेघाजी लोखंडे ऑर्गेनाइज द वर्कर्स एट लोकल लेवल. इफ़ वी टॉक अबाउट वर्किंग क्लास मूवमेंट, जो लोखंडे है उनका इसमें बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है, दैट ही डिस्क्राइब एज फादर ऑफ इंडियन वर्कर्स मूवमेंट. एट द सेम टाइम एन एग्रीटेशन वॉज लॉन्च अगेंस्ट द रिच कंडीशन ऑफ द टी प्लांटेशन वर्कर्स इन आसाम. In 1899, the Great Indian Peninsula GIP railway workers called for a strike for their demands. During the anti-partition movement, workers carried out strikes from time to time in support of Swadeshi. After the First World War, due to industrialization, there was rise of workers class in India, and then a necessity for nationwide workers union was felt. अभी उसी समय एक आंदोलन स्टार्ट किया था आसाम में, तो वहाँ पे बहुत व्रेच, व्रेच मीन्स बहुत बुरे, वहाँ पे बहुत ही बुरे हालात थे किसानों के, और वही नज़र में रखते हुए ब्रिटिशों के खिलाफ एक बहुत बड़ा आंदोलन स्टार्ट किया गया. उसके बाद 1899 में जीआईपी वर्कर्स, जो रेलवेज के वर्कर्स थे, उनका भी स्ट्राइक हुआ. ड्यूरिंग द एंटी पार्टीशन मूवमेंट वर्कर्स कैरिड आउट स्ट्राइक्स फ्रॉम द टाइम टू टाइम इन सपोर्ट ऑफ स्वदेशी. जब एंटी पार्टीशन का टाइम था, मतलब हमने पढ़ा था कि बंगाल का जब पार्टीशन लॉन्च किया था, तो उसमें जो हमारे वर्कर्स थे उन्होंने भी स्वदेशी को सपोर्ट किया था. और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद 1914 से 1918 तक, कीप इन माइंड फ्रॉम 1914 टू 1918, 4 ईयर्स, 4 साल तक चला ये वर्ल्ड वॉर. तो अब इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से जो वर्कर्स थे उनमें इंक्रीज हो गया. उसके पहले वर्कर्स नहीं थे क्योंकि इंडस्ट्रीज नहीं थी. जितने लोग थे यहाँ पे वो सब खेती करते थे या कोई हैंडीक्राफ्ट का काम करते थे, तो इस समय वर्कर क्लास में राइज हो गया. अब जो ब्रिटिश थे उनको उनका जो मेन एम था वो था प्रॉफिट निकालना, तो इसके लिए वो वर्कर्स को
प्रॉब्लम करवा रहे थे। तो उस समय ज़रूरत पड़ी एक नेशन वाइड यूनियन की, मीन्स अगर कोई भी प्रॉब्लम हो वर्कर्स को तो हम उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकते। अंडरस्टूड? सो टुडे वी विल स्टॉप हियर इट्सेल्फ। वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट लेक्चर। टिल देन थैंक यू।